व्यूअर्स, इनका एक पैर छोटा बड़ा है, यानी लेफ्ट साइड का जो पैर है राइट साइड से छोटा है। यहाँ पर इनको दर्द है कमर में इनको सीवियर पेन रहता है, जिसकी वजह से लंगड़ा के चलती हैं। यही कारण है, लंगड़ा के चलती है। तो ये पैर के ऊपर पहले ज़्यादा दबाव देती थी, तो इसमें ये छोटा हो गया। अभी क्या हुआ है, ये पैर में दबाव तो देना कम हो गया, लेकिन ये पैर में भी इनका जो है दर्द स्प्रेड कर गया है। यही होता व्यूअर्स, जब किसी पैर में दर्द हो और उस पैर को आराम देना शुरू करे तो दूसरे पैर भी इफेक्ट हो ही जाता है। इसलिए हर चैनल में मैं एक ही चीज़ कहता हूँ, जब भी जरा सा भी कुछ 19-20 हो तबीयत के साथ, तो तुरंत डॉक्टर का सलाह ले लेना चाहिए, या फिजियोथेरेपिस्ट या कैरोप्रैक्टर का सलाह लेना चाहिए। अभी जो है इनका ये कमर से इनको पेन आया था, जिनकी वजह से पैर को लंगड़ा के चली, और लेफ्ट साइड का पैर जो है छोटा हो गया, राइट साइड का पैर बड़ा हो गया। अभी मैं इनका ये पैर जो है एडजस्ट करूँगा। अच्छा, आप एक काम कीजिए, सीधा सीधा लेटिए, को एडजस्ट कर रहा हूँ। आप हाथ दोनों ऊपर रखिए, हाथ दोनों ऊपर रखिए, हाथ ऊपर रखिए। लंबा सांस लीजिए, लंबा सांस लीजिए, लंबा सांस लीजिए, लीजिए लंबा सांस। हो गया। लंबा सांस लेते रहिए, हल्का हल्का लेते रहिए, हल्का हल्का लेते रहिए। सांस रोकिए मत, सांस रोकेंगे पेन ज्यादा होगा। लंबा लंबा सांस लेते रहिए, सांस लेते रहिए, छोड़ दीजिए, छोड़ दीजिए, छोड़ दीजिए। लंबा लंबा सांस लेते रहिए, लंबा लंबा सांस लेते, छोड़ दीजिए। लंबा सांस लीजिए, और एक बार लंबा सांस लीजिए, लंबा सांस लेके छोड़िए। होगी, छोड़ दीजिए, छोड़ दीजिए। लंबा लंबा सांस लेते रहिए। हाँ, सांस लेते रहिए, रिलैक्स। अभी पैर को उठाइए, देखें पैर हल्का लग रहा, पैर हल्का लग रहा। ये पैर उठाइए, ये पैर उठाइए, पैर हल्का लग रहा, नहीं लग रहा, छोड़ दीजिए। पैर हल्का छोड़ दीजिए, पैर हल्का कर दीजिए। लंबा सांस लीजिए, हाथ दोनों ऊपर उठाइए, लंबा सांस, मुंह से छोड़िए। नहीं, बार बार मत लीजिए, एक बार लीजिए, छोड़ दीजिए। हो गया। और एक बार, और एक बार, हो गया। लंबा लंबा सांस लेते रहिए, लंबा लंबा सांस लीजिए, नाक से लंबा लंबा सांस लीजिए, लंबा लंबा सांस लेते रहिए, छोड़ दीजिए। नहीं जाएगा। लंबा सांस लीजिए, लंबा सांस लीजिए, लीजिए। और एक बार लंबा सांस लीजिए, लेके छोड़ दीजिए। हो गया, हो गया, हो गया, हो गया। लंबा लंबा सांस लेते रहिए, लंबा लंबा सांस लेते, लंबा लंबा सांस लेते रहिए। नाक सांस दर्द होगा, होगा, होगा। लंबा लंबा सांस लेते रहिए। ये पैर उठाइए, वो पैर उठाइए, बस छोड़ दीजिए, हल्का छोड़िए। हाँ, छोड़ दीजिए। पैर को कड़ा मत कीजिए, पैर एकदम कड़ा मत कीजिए, पैर एकदम कड़ा मत कीजिए। हाँ, ये मलाई चक्की जो है आपका ढीला हो गया पैर।
अब पैर को सीधा सीधा उठाइए, एक एक पैर, एक एक पैर, एक एक पैर हुआ। उसको उठाइए, हल्का हुआ, थोड़ा सा हुआ, हल्का हुआ, थोड़ा सा हो जाता है, थोड़ा सा हुआ हल्का। 100 में कितना परसेंट? 10%, 20%, 30%, कितना? 10% हुआ है। 10% हल्का हो गया पैर। हल्का हुआ। ठीक है। अब मेरे और माथा थोड़ा टेढ़ा टेढ़ा सही। लूज रखिए एकदम, शरीर को लूज, आराम से, एकदम रिलैक्स। कहाँ जी, दबा क्यों रहे हैं? गर्दन लेके भाग रहे हैं क्या हम? हाँ, जितना ढीला रखिएगा उतना हमको काम करने में मजा आएगा, आपको भी तकलीफ कम होगी। एकदम छोड़ देगा। इसमें आपका हड्डी को मैं सेट कर रहा हूँ, एक एक हड्डी को सेट करता जाऊंगा। लूज रखिए, एकदम लूज, लूज, एकदम लूज। क्या हुआ? लगा? दर्द हुआ कि हड्डी फूटा? हाँ, हड्डी सब कड़ा करेंगे तो दर्द ही होगा। कड़ा मत कीजिए, एकदम लूज छोड़ दीजिए। माइग्रेन सेट हो गया, माइग्रेन का जो प्रॉब्लम था सेट हो गया। यहाँ पकड़ो तो आप दबा के, दबा के। हम आपका पूरा हड्डी खींच रहे हैं। हाँ ठीक है, एक एक हड्डी खिंचाएगा। लंबा सांस, दांत को दबा के रखिएगा, छोड़िए, छोड़ दीजिए। लूज रखिए, एकदम लूज, लूज। अब गर्दन घुमा के देखिए, आराम हो गया? यही थोड़ा सा लग रहा है यहाँ पर। वहाँ लग रहा है? हाँ, इस साइड लग रहा है। इस साइड लग रहा है। हाँ। हाथ दोनों पीछे ले लीजिए। पेट के बल लेटने का आदत है तो इसको ऐसे रखिए। मैं दबा रहा हूँ, जहाँ पर दर्द हो बोलिएगा। ये जगह दर्द होता है, ये जगह, ये जगह। तब आप बोले नहीं, हमारा यहाँ कोई तकलीफ नहीं है। ये जगह नहीं है, ये जगह नहीं है, ये सब नहीं है, ये दोनों में है। ठीक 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 ठीक। लूज रखिए गर्दन को। लूज रखिए, एकदम लूज, लूज, लूज। जाने दीजिए, लूज, लूज रखिए। इसको यहाँ ठोडी को लगा के रखिए, लूज। छोड़िए, गर्दन को घुमा दीजिए आराम से। कहाँ पर दर्द हुआ? वहाँ पर। याद, कसिएगा नहीं, एकदम कसिएगा नहीं। कसेंगे तो दर्द ज़्यादा होगा। आप शरीर को कड़ा कर देते हैं, शरीर को कड़ा मत कीजिए, आप ढीला रखिए। लंबा सांस छोड़िए, मुंह से लंबा छोड़िए, और एक बार छोड़िए। नहीं, उसे नहीं, लंबा छोड़िए, लंबा छोड़िए,
लंबा छोड़िए। वैसे क्यों कर दिए मुंह को? लंबा छोड़िए, लंबा छोड़िए, लंबा छोड़ेंगे, हर बार लंबा छोड़ेंगे, लंबा छोड़िए। अभी पेन हो रहा है? वैसे दर्द हो रहा है? नहीं, थोड़ा कम हो गया। आपका गैस बहुत बनता है, जिसके वजह से ये प्रॉब्लम है। ये हड्डी निकल गया था बाहर, ठीक है, पंजर के पास का हड्डी निकल गया था बाहर। उसको डॉर्सल बोलते हैं हम लोग का व्यूअर्स। जब शरीर में एसिड बनता हो तो डॉर्सल में अटैक करता है, पीठ के बीचों बीच। लंबा सांस लीजिए, मुंह से लंबा से, और एक बार, और एक बार। हाँ, आ जाइए। आप एक तरफ होके करवट बदल के लेटिए। इसको यहाँ लॉक रखिए, ये हवा नहीं, यहाँ पकड़िएगा। हाँ बस लॉक रखिएगा। हाँ, शरीर को एकदम लूज छोड़ दीजिए, शरीर को एकदम लूज छोड़ दीजिए। थोड़ा जोर से दबाव देंगे, लूज जाने दीजिए, शरीर को ढीला छोड़ दीजिए, जाने दीजिए, और जाने दीजिए, और लूज। और एक बार लंबा सांस लीजिए, जाने दीजिए, जाने दीजिए। आप कस लेती हैं, शरीर को कसती हैं, शरीर को कसने से दर्द और बढ़ेगा। ठीक है, आप ये कंधा को पकड़िए, तो उधर आ जाइए, इधर चढ़ जाइए, इधर चढ़िए, आप आ जाइए, इधर आ जाइए, और ऐसे पकड़िए। आप जल्दी, ठीक है, लूज रखिए, लूज रखिए। हाँ, लूज रखिए, हाथ हटाइए, लंबा सांस लीजिए, और एक बार छोड़ दीजिए। अब इधर माथा कीजिए। लूज, लूज, एकदम लूज, शरीर को छोड़ दीजिए, और एक बार बस। अभी कंधे को पकड़िए, और आ जाइए। हाँ, कंधे को, ये हाथ इधर रखिए, यहाँ लंबा सांस छोड़ दीजिए। हाँ, लूज, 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 पैर लूज, और एक बार लूज, लूज। आपके ये पैर में ज्यादा दर्द है, ये पैर में दर्द अभी और नहीं है, कम हो गया है। आप थोड़ा कोना कोना लेट जाइए। आप एक काम करना, इसको है थोड़ा सा ऐसे दबा के, ज्यादा नहीं, हल्का। लंबा सांस लीजिए, छोड़िए, बार बार मत लीजिए, एक बार लंबा खींच के छोड़ दीजिए। हो गया, हो गया, हो गया, हो गया, हो गया। आराम से लेटे। अब पेन हो रहा है? और एक बार, लंबा सांस। हो गया, हो गया। हाँ,
शरीर को कड़ा मत रखिए, शरीर को कड़ा मत रखिए। कड़ा रखेंगे तो कष्ट ज्यादा होगा। ये हड्डी दर्द कर रहा है यहाँ पे। हाँ हाँ वो हो। बॉडी लूज, बॉडी लूज। अब सीधा उठ के बैठिए, ठीक है, आराम है। पैर फुल हो गया। चलिए पैर लंबा कीजिए, इधर आइए, झुला दीजिए, पैर झुला के बैठिए। अब थोड़ा मुझे मिस करिए, ठीक है। कोई भी ये जगह पेन होता है, ये जगह तो इधर, ठीक है ठीक है ठीक है। लंबा सांस छोड़ो, लंबा सांस छोड़ो, और एक बार। बस हो गया। अभी कोई तकलीफ नहीं है, आराम है। हल्का हल्का पेन है, बहुत हल्का हो गया। माथा बहुत हल्का हो गया। बहुत हल्का हो गया। आपका जो माइग्रेन था, ये चीज से दर्द कर रही है। वो जगह दर्द हो रहा है, ठीक है। घूम जाइए, घूम जाइए, घूम जाइए, घूम जाइए, घूम जाइए, घूम जाइए, बस बस। लूज रखिए, लूज। लूज रखिए, लूज। दांत दबा के रखिएगा। हाँ, आपका जो हाथ कसा हुआ था, माथा सीधा रखिए। बहुत ढीला हो गया, पूरा शरीर ढीला हो गया। ढीला हो गया। अब हो गया, थोड़ा सा दर्द, थोड़ा सा दर्द हो रहा है, इस साइड नहीं, इस साइड। ठीक है। देखें, ऐसे रखिए, लूज रखिए, माथा सीधा, लूज। आप देखिए, हल्का हो गया। हाँ, हल्का हो गया। ठीक है, लूज रखिए। आपका शरीर पूरा जकड़ा हुआ है। आपका वजन ज्यादा होने की वजह से होता है जकड़ा हमको। वजन ज्यादा होने की वजह से लूज रखिए आप। शाबाश। आपका वजन ज्यादा होने की वजह से शरीर जकड़ा हुआ था। कितना डकार आ रहा आपको। लूज, लूज। बस अभी आप खड़े हुए, पूरा शरीर का वजन छोड़ दीजिएगा। हाँ, छोड़ दीजिए। और एक बार, बस बस, सर छोड़ दो। कहाँ पर दर्द हुआ? कमर में। कमर पूरा सेट हो गया आपका, ठीक है। अभी हाथ दोनों को ऐसे फोल्ड कर लो, इसको ऐसे पकड़ो आप। नहीं नहीं नहीं, उसे नहीं, ऐसे ये नीचे नीचे। बाबू ठीक है, तो देख रहे? लंबा सांस लोगे आप, छोड़ो। और एक बार, हो गया। अभी आप चलिए। चाल में फर्क आ गया। ये जो यहाँ गुच्छे जैसा लगता था ना, ये कम हो गया, बहुत कम हो गया। 100 में कितना प्रतिशत कम हो गया? लगभग 100 में 75% हो गया। ये यहाँ पे चलने में तकलीफ हो रहा है। ओ बस, उसको भी मैं अभी सेट करता हूँ। अभी आप चलिए।
ज्यादा तकलीफ यहाँ पे लग रहा है, पीछे वाले में कम हो गया। पूरा चले जाइए और आगे जाइए और आगे जाइए। आपका ये वाला कितना साल पुराना था? चलते रहिए, बोलते रहिए। 7-8 साल पुराना था। 7-8 साल पुराना था जो आपका ये वाला पहला सीटिंग हुआ, नहीं? हाँ, एक ही सीटिंग में आपको लगभग 75% आराम मिला। आराम मिला। अब पीछे का दर्द कम है, बहुत कम है। आगे वाला ही घुटना के चक्कर के बगल में दर्द कर रहा है, थोड़ा बहुत दर्द हो रहा है। थोड़ा बहुत दर्द। इनका पैर को ऐसे खींच के पकड़ो, अपनी ओर खींच के रखना। हाँ हाँ, पूरा खींच के रखना, लूज रख दो। आप लूज पैर को करो, छोड़ दीजिए। अब इधर अच्छा। लूज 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 लूज, पैर खींची मत, लूज, छोड़। ये उंगली नहीं टूटती है सारी वाली। वो हो गया लूज। अभी आप चलिए। माथा घूम रहा? माथा नहीं हुआ, पैर काम नहीं कर रहा, बैठ गए थे। अच्छा ठीक है। उठने के बाद उठने के चलने नहीं मिलता। अभी जो पेन आप बोल रहे थे वो पेन आराम में हो गया? आराम है, ये घुटना भारी लग रहा है, ये वाला हाँ, दर्द कर रहा है हल्का सा, भारी बहुत लग रहा है। भारी लग रहा। हाँ। अच्छा ये पीछे का जो खिंचाव था ये कम हो गया। अच्छा, चलिए चलिए, चलते चलिए। ये घुटना लग रहा है कि बहुत मोटा हो गया। हाँ हाँ, भारी लग रहा है। भारी लग रहा। ये जो आपको अभी जो हमने एडजस्ट किया इसको कायरोप्रैक्टिक एडजस्ट बोलते हैं। इसमें क्या हड्डी को सेट किया जाता है। तो आपको ये कितना दिन का पुराना जो 8 साल हो गया। 8 साल हो गया। शुरुआती 8 साल से होगा, ज्यादा बड़ा है 2 साल से। 2 साल से। हाँ, ठंडा भी कुछ ज्यादा बड़ा है इसलिए हो सकता है, बढ़ सकता है। नहीं, गर्मी में भी ऐसे ही रहता सर। गर्मी में भी ऐसे 12 महीना दर्द रहता। यानी आपका वजन ज्यादा है, इतना तो आप जान गए कि वजन की वजह से कुछ कुछ आया है। तो पहले जब आपका वजन बढ़ रहा था तब आपका क्या कुछ कुछ शरीर में लग रहा था कि शरीर में जकड़न आ रहा है या जकड़न लग रहा है, लेकिन अब फ्री लग रहा है। जब वजन आपका बढ़ रहा था तो इससे आपको अनुभव हो रहा था कि शरीर में जकड़न आ रहा है। तो आप उस वक्त डॉक्टर नहीं दिखाए थे, सलाह नहीं लिए थे? दिखाए थे बहुत डॉक्टर तो एक दिन भी नहीं छोड़े हैं। हाँ, तो फिर डॉक्टर लोग क्या बोला? चेन्नई तक गए, डॉक्टर क्या बोला है कि ये हड्डी घिस गई यहाँ की। हाँ, ग्रीस खत्म हो चुका है। हाँ, अब वो इंजेक्शन आएगा, इंजेक्शन लगेगा। तो क्या आप इंजेक्शन लिए थे? नहीं, हम इंजेक्शन नहीं लिए लिए। तो अभी जो पहले से और अभी का दोनों में क्या फर्क लग रहा है? कि हाँ, दवा खाए थे, इतना तो दवा खाए थे, आपको तो आराम नहीं मिला था। तो अभी तो हमने कुछ दवा दिया नहीं, बस एडजस्टमेंट किया। तो पहले का और अभी में क्या अंतर लग रहा है? आधा का अंतर लग रहा है। बहुत अंतर। तो मैंने दवा से भी और ज्यादा है, यही समझेंगे क्या हम? दवा से भी ज्यादा अंतर। दवा से। व्यूअर्स, दरअसल बात यह है कि इनका वजन ज्यादा है। वजन ज्यादा होने की वजह से इनको प्रॉब्लम हो रहा है, हो रहा था, और अभी भी वजन इनको ज्यादा है। लेकिन हमने इनको मैनिपुलेट करके एडजस्टमेंट किया। एडजस्टमेंट करने के बाद इनको लगभग 70% इनको आराम मिला। व्यूअर्स, यही एक ही चीज़ मैं हर वक्त बोलना चाहूँगा, हर एक चैनल में मैं बताया हूँ, जब भी कुछ प्रॉब्लम हो, हाँ, जॉइंट्स में हो या कहीं पर कोई भी जगह में हो, शरीर का किसी भी अंग में हो, जब भी प्रॉब्लम हो,
कोई भी फिजियोथेरेपिस्ट या कायरोप्रैक्टर का सलाह जरूर ले लीजिए। इससे क्या होगा, आपका जो तबीयत जो खराब हो रहा है, ज़्यादा जो है प्रॉब्लम में आप फेस कर रहे हैं, लास्ट मोमेंट में जब आप बोलते हैं फिजियोथेरेपी कराया, आराम नहीं मिला, डॉक्टर को दिखा, तो थोड़ा में ही आप यदि उसको चेक कर देते हैं तो ये प्रॉब्लम आपका बढ़ेगा नहीं। और जब थोड़ा में आप चेक नहीं करते हैं तो ये क्या बढ़ते बढ़ते बहुत ज़्यादा हो जाता है। ठीक है, ओके, थैंक यू।